ये है मेरे पास नार। हम लोग ना इसको यूज करते हैं शादी वगैरह पे चलाने के लिए। अक्सर हम लोग इसको ना ऐसे ऊपर की तरफ चलाते हैं। आज हम इसको ना टेस्ट करेंगे नीचे की तरफ, ये नीचे की तरफ चलता है कैसे लगता है। तो उसके लिए हमने ये इसको लगाएंगे इस कुएं में और फिर इसको टेस्ट करते हैं। ये हम शेप को ना नीचे देखने की कोशिश कर रहे हैं, ध्यान से ध्यान से। हम लोग इसको आगे जा रहे हैं। नीचे कर